Today we'll start the poem Fog by Carl Sandburg. This poem talks about arrival of fog. हिंदी में धुंध कहते हैं. And fog जो है, it is generally observed in winter season. In this poem, the poet beautifully compares the arrival of fog with a cat. Poet has compared fog metaphorically with a cat. As we see, when fog arrives, everything comes to a halt, dominates us. हमारे जीवन में गहरा प्रभाव पड़ता है उसका, डोमिनेट करता है. डोमिनेट मीन्स हरदम जीतता है वो हमारे लाइफ को हॉल्ट कर देता है, रोक देता है. और दूसरा, वी कैन नॉट ट्रेवल और सी ईच अदर. ना हम ट्रैवल कर सकते हैं धुंध भरा वातावरण में, ना हम एक दूसरे को देख सकते. द थीम इन द पोएम इज ऑफ चेंज, बदलाव, डायनेमिक होना. निरंतर सब कुछ बदलते रहता है प्रकृति के प्रभाव में. यस और नो. अर्ली मॉर्निंग और अभी अंतर है. हर पल तुम फील करो सूरज को, प्रकृति को. हर क्षण बदलता है वो, हर पल बदलता है. हमें चेंज को स्वीकार करना होगा. चेंज जो है इनविटेबल पार्ट है लाइफ का. चेंज इज इनविटेबल. चेंज जो है जीवन का इनविटेबल, ना टालने वाला हिस्सा है. चेंज होते रहता है. बीमार पड़ता है आदमी, ठीक हो जाता है. गरीब होता है फिर अमीर कोई हो जाता है. अभी स्वस्थ है अस्वस्थ हो जाता है. बहुत से चेंजेस होता है लाइफ में. चेंज इज इनविटेबल. व्हेन फॉग कम्स, व्हेन फॉग अपीयर्स, इट डोमिनेट्स द होल सिटी. जब फॉग अपीयर होता है पूरे शहर को प्रभावित करता है, डोमिनेट करता है. ब्रिंगिंग चेंजेस, बहुत से चेंज ला देता है. इंसान थम जाता है, रुक जाता है. पानी की नमी से वातावरण पूरा प्रभावित होता है. However, it also does not remain there forever. प्रकृति का प्रभाव सदैव के लिए नहीं होता है. यानी जीवन में दुख, ट्रबल ये सब दिन नहीं रहता है. कोरोना आया और ख़त्म भी हुआ. आया तो तबाही लाया, फिर ख़त्म भी हुआ. नेचर का प्रभाव. थीम क्या है, क्या सीख रहे हैं? जीवन में सब कुछ स्थायी नहीं होता है, बदलाव का सब्जेक्ट है. कोई भी दुख, ट्रबल, इट डजंट रिमेन फॉर एवर एंड गोज अवे. होप एंड बेटरमेंट इज येट अनदर थीम ऑफ द पोएम. जीवन में उम्मीद, बेटरमेंट, इम्प्रूवमेंट ये भी होता है. प्रॉब्लम एंड ट्रबल कम इन आवर लाइफ. दे कम लाइक फॉग. चुपके से आता है. विपत्ति बोलकर नहीं आती है, चुपके से आता है. दे कम लाइक फॉग और अ कैट दैट इज विदाउट वार्निंग एंड इन्फ्लुएंसेस आवर लाइव्स. और हमारे जीवन को इन्फ्लुएंस करती है, प्रभावित करती है. However, they do not remain forever and go away. कोई भी ट्रबल, विपत्ति आती है और चली जाती है. नेचर डोमिनेट्स आवर लाइफ. नेचर यहाँ पे फॉग तुलनात्मक है, मेटाफोरिकली कैट के तरह, कैट के जैसा चुपके से आती है ट्रबल, वार्निंग के बिना लाइफ में. और इट डजंट रिमेन फॉर एवर, इट वैनिसेस इन कोर्स ऑफ टाइम. दिस पोएम रिफ्लेक्ट्स कार्ल सैंडबर्ग इंटरेस्ट इन नेचर. प्रकृति से प्रेम भी रिफ्लेक्शन है पोएट का. वह घृणा नहीं करता है फॉग से. What is the setting of the poem? Question 1 marks का आ सकता है. सेटिंग क्या है? सेटिंग ऑफ द पोएम इज शिकागो सिटी. आप दूसरा चीज गौर करो, पोएम पढ़े हो क्या, इसमें कोई राइमिंग वर्ड्स है क्या? या देखो, बताओ यस और नो करके. नो. इट इज अ फ्री वर्स पोएम हैविंग नो रेगुलर राइम. दिस पोएम इज एन एक्सटेंडेड मेटाफर. यह पोएम जो है एक विस्तारित मेटाफर है. मेटाफर मीन्स तुलना. तुलना कैसा? मान ही लेना. उसमें कोई विशेष अंतर नहीं होना कोई भी चीज़ में. सिमिली में थोड़ा अंतर होता है. वो इतनी सुंदर है जैसे कि रोज़, चांद सी मुखरा. चांद का तुलना कम से कम किया गया मुखरा से, फेस से.
चांद ही मान ले उसको, तब वहाँ मेटाफर का भाव हो गया स्पीकिंग में, भाषा में। द पोएट सीज द फॉग एज अ कैट। एक्सटेंडेड मेटाफर कैसे है? पोएट देखता है फॉग को कैट के रूप में ही, कोई अंतर नहीं। द पोएम इज एक्सटेंडेड मेटाफर। द पोएट सीज द फॉग एज कैट दैट कम on tiny legs or silent feet. This poem got published in 1916. Fog is a 6-line poem split in 2 stanzas. In the poem, the poet compares the fog with a cat. कविता में, पोएम में कवि जो है पोएट compares the fog with a cat. Because the cat also comes with soft paws and without giving any sign of its arrival. The same is here with fog. Cat के तरह ही सेम होता है fog के साथ. The same is the case with the fog. As it approaches, नजदीक आना, like a cat. Fog is a very small poem composed by Carl Sandburg, and in this poem he describes the process of arrival of the fog into the harbor city जहाँ कवि रहता है, बंदरगाह सिटी में. In this poem, the poet Carl Sandburg has beautifully compared the fog with a cat. The poet says that fog is arriving to his city, harbor city, like a cat के तरह. So that refers to that the arrival of fog is always silent. धीरे धीरे, शांति पूर्वक, without our notice it arrives. Nobody can notice the arrival of fog. The poet has compared the arrival of the fog with a cat. Because cat also enters our houses without any notice. Silently it enters. The poet says that fog enters his harbor city and remains there for some times, like a cat sitting on its, folding its legs, मतलब haunches पे. और मानो fog भी look around कर रहा है, like a cat sitting on its haunch. Also the poet describes that the arrival of fog is silent and its disappearance is also silent. उसका डिपार्चर, डिसअपियरेंस भी साइलेंट होता है, like of a cat. Its departure, disappearance is always unpredictable. कब गायब हो जाएगा इसका अनुमान लगाना मुश्किल है. धुंध कब आया सुबह में, कब गायब हो गया, कोई देखा भी नहीं, कोई नोटिस भी नहीं कर सका. एंड इट्स डिसअपियरेंस रिजेंबल्स द डिसअपियरेंस ऑफ अ कैट इन आवर हाउस. It comes, it drinks milk and it vanishes.